वीडियो आपके लिए मैं आज लेकर आ चुका हूँ 30 साउंड इफेक्ट पैकेज ऑन गूगल ड्राइव। तो चलिए फटाफट से मैं आपको बता देता हूँ और जाइए आप मेरे गूगल ड्राइव के लिंक में क्लिक कीजिए डिस्क्रिप्शन में और जाकर डाउनलोड कर लीजिए और रीच कीजिए। बहुत सारे बिजनेस ऐसे होते हैं जिनको पता ही नहीं होता है कि साउंड इफेक्ट्स कहाँ से ले, वो भी नॉन कॉपीराइट, जिसे कॉपीराइट क्लेम ना है। तो चलिए मैं आज आपके लिए लेकर आ चुका हूँ, जाइए और डिस्क्रिप्शन में क्लिक कीजिए और डाउनलोड कीजिए। जाइए।